तो संगवारी हो हमन निकल चुके हैं ना अभी काम के लिए। और जगन्नाथ मंदिर में तुम्हारा दिखा था, यहाँ भी एक ठो जगन्नाथ मंदिर है, तुम आके मिल सका था। और दिखा था कि तुम ला कि दूसरा गाड़ी ला भी करबो। पहुंच चुके हैं संगवी, और वो गाड़ी ला घसना है। और ये मिस्त्री ये दे है, एकर एक दिन के चार्ज है कम से कम 800 रुपया लेते हैं यहाँ। अगर आई चाहे झन आए एकर चार्ज ला देना पड़ते। और ये मिस्त्री एक दिन में पूरा 2 ठा डाला ला घस देथे। और तुहू मन ला कराना रही तो एकर से संपर्क करिहा। और देखा कितना अच्छा से घसा थे। और पूरा रेडियम उडियम सब लोग उखाड़ना पड़ते संगविया संगवारी हो। और एस ला भी देखा पूरा उखाड़े हन, और अच्छा से भी घसना पड़ी। और ये बाकी भी हवे जो बचे हैं। और इतनी सामान वामान भी पड़े हैं हमन के। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं संगी, आप लोग बने।